हेलो फ्रेंड्स, आज हम आप लोग को दिखला रहे हैं साइबेरिया से आए हुए साइबेरियन जो ठंड में साइबेरिया से भागकर हमारे इंडिया में आ जाते हैं। आज वो झारखंड के डाल्टनगंज में आए हुए हैं। दूर दूर से लोग इन्हें देखने के लिए यहाँ पर आते हैं। ये देखिए कितनी खूबसूरत साइबेरियन पक्षी है। आप लोगों ने अगर अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल उदयपुरी ब्लॉग को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, ताकि आप लोग को इसी तरह के नज़ारे देखने के लिए मिले। आप इसे देखने के लिए कहाँ कहाँ नहीं जाते होंगे। आज हम आपको आपके घर में ही ये साइबेरियन पक्षी दिखला रहे हैं। जैसे ही ठंड का मौसम शुरू होता है, ये हमारे घर के आसपास आ जाते हैं और गर्मी आने पर ये यहाँ से वापस साइबेरिया चले जाते हैं। कौवे देखिए इन्हें मारकर भगाने की तैयारी में लगे हुए हैं। इनकी चोंचें बहुत ही नुकीली होती है। ये मांसाहारी पक्षी हैं।